हाय दोस्तों, चलिए आज हम फिर से बात करते हैं जिन मरीजों में इम्यूनिटी डाउन होने की वजह से सर्दी, खांसी, जुखाम, बुखार की समस्या आती है। वे अपना इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए झंडू केसरी जीवन च्यवनप्राश या फिर बैद्यनाथ च्यवनप्राश या फिर डाबर के च्यवनप्राश यूज करें और अपने सर्दी, खांसी, जुखाम, बुखार से हमेशा के लिए निजात पाएँ। इनमें से कोई एक ब्रांड लेकर आप यूज कर सकते हैं। धन्यवाद।